उप निदेशक पशु स्वास्थ्य एवं प्रजनन सोलन विवेक लांबा ने जानकारी साझा करते हुए बताया कि जिला में आवारा कुत्तों की संख्या लगातार बढ़ रही है, जिससे लोगों को कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। इस समस्या से निपटने और जनहित को ध्यान में रखते हुए विभाग ने विशेष मुहिम शुरू की है। इस अभियान के अंतर्गत आवारा कुत्तों की नसबंदी की जा रही है ताकि उनकी आबादी पर नियंत्रण पाया जा सके। विवेक लांबा ने बताया कि अब तक लगभग 71 कुत्तों की सफल नसबंदी की जा चुकी है। विवेक लांबा ने बताया कि अब तक लगभग 71 कुत्तों की सफल नसबंदी की जा चुकी है। यह पहल न केवल जन स्वास्थ्य और सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है, बल्कि पशु कल्याण की दृष्टि से भी अहम मानी जा रही है। उन्होंने सोलन वासियों से अपील की है कि यदि उन्हें कहीं भी आवारा कुत्ते दिखाई दे तो वे उन्हें विभाग के संस्थान तक पहुंचाएं ताकि उनके स्वास्थ्य परीक्षण और आवश्यक प्रक्रिया को पूरा किया जा सके। पशुपालन विभाग का मानना है कि इस तरह की सख्त कार्रवाई से भविष्य में आवारा कुत्तों की बढ़ती समस्या पर प्रभावी नियंत्रण संभव होगा और शहर वासियों को राहत मिलेगी। देखिए, जो हमने एक मुहिम छेड़ी थी एमसी सोलन के साथ के भी जो आवारा कुत्ते हैं उनकी नसबंदी या नसबंदी का जो है कार्यक्रम करना है। उसमें आज तक जो हमारी उपलब्धि है वो 71 डॉग्स के ऊपर जो है उनके ऊपर जो है ये सर्जरीज हो गई हैं और इनको फिर जो है सर्जरीज के बाद जो है जैसे मैं आप बताऊं कि भी सर्जरी के बाद जो 4 दिन रखते हैं सर्जरी अगर आज हुई है तो ये एक एनिमल वेलफेयर बोर्ड की जो गाइडलाइंस हैं उसमें ये मैंडेटरी है कि ये जो जिसके ऊपर भी कुत्ते के ऊपर ऑपरेशन हुआ होगा उसकी वैक्सीनेशन होगी एंटी रेबीज की और साथ साथ उसको डिवर्मिंग होगी और 4 दिन तक वो जो है निगरानी में रहेगा। जो इनके केजेस बने हैं 17 केजेस बने हैं जो एनसीयू में उसमें ये वहाँ पर रहते हैं ताकि इनकी जो पोस्ट ऑपरेटिव केयर जो सर्जरी के बाद जो है इनको अगर कोई इन्फेक्शन ना हो जाए तो उस पे जो है उनको 4 दिन ये जो है हमारे एक्सपर्ट्स की नज़र में रहते हैं। उसके बाद जहाँ से ये उठाए गए थे कुत्ते उनको वहीं पर जो है पुनः छोड़ दिया जाता है। मेरा इसमें शहरवासियों से ये निवेदन है कि अभी तक हमारे पास ये ऐसी कोई सूचना नहीं आई है कि इसमें किसी डॉग में इन्फेक्शन हुई हो या कोई ऐसी बीमारी होगी जिससे उसके कुत्ते की मौत हो गई हो। तो मैं आग्रह करूंगा कि अगर आपको कोई सर्जिकली ऑपरेटेड अगर आपको डॉग दिखता है या कुत्ता दिखता है तो आप कोई लगता है कि ये अगर कोई लक्षण बीमारी के दिखा रहा है तो तुरंत जो है आप जो पॉलीक्लिनिक है हमारा कोडराना में वहाँ संपर्क करें और उस डॉग को जो है उसको अगर आप वहाँ पर दिखा सकते हैं तो बहुत ही लाभकारी होगा। वैसे जो प्रोटोकॉल है जैसे मैंने आपको बताया वो 4 दिन तक ये हमारे जो पिंजरे बने हुए हैं उन पिंजरों में कुत्तों को जो है रखा जाता है सर्जरी के बाद और जब ये 4 दिन के बाद जो होते हैं इनको तभी छोड़ा जाता है अगर इनमें कोई इन्फेक्शन ना डेवलप हुई।